रक्षाबंधन के दिन लड़की हाथ में राखी लिए उदास बैठी थी क्योंकि उसका भाई फौज में तैनात था। लड़की बहुत रोती है। फिर कुछ देर बाद लड़की अपने भाई के पास जाने की सोचती है। लड़की अपने गाय और बछड़े के साथ राखी लिए निकल जाती है, लेकिन रास्ते में एक बहुत बड़ा पहाड़ पड़ता है। तीनों उस पहाड़ को पार कर रहे थे, तभी अचानक गाय का बच्चा उस पहाड़ से नीचे फिसल जाता है और नीचे गिर जाता है। लड़की दौड़ते हुए नीचे आती है और अपने फौजी भाई को कॉल करती है। आर्मी का जवान तुरंत दौड़े दौड़े आता है और गाय के बच्चे को हॉस्पिटल लेकर भागता है। डॉक्टर बछड़े का इलाज करते हैं और बछड़ा ठीक हो जाता है। अब खुशी खुशी लड़की अपने भाई को राखी बांधती है, लेकिन ये गाय का बच्चा रो रहा है क्योंकि लगता है अपने वीडियो को